ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੋਗਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ 4 ਦਿਨ ਕੋਹਰੇ ਦੀ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾ ਕੇ ਖਾਧੀਆਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੰਧ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਗਾ ਲਗਾ ਕੇ ਤੇ ਪਕੜ ਪਕੜ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਿਰ ਭਾਰੀ ਭਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਚੱਕਰ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮਿਲਟਸ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਕਿਵੇਂ ਕੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਖਾ ਲਈਏ ਕੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਟਸ ਆ ਉਸਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਖਾਈਏ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਦੂਜੇ ਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਖਾਈਏ ਕਿ ਇੱਕ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਮਹੀਨਾ ਖਾਈਏ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਖਾਈਏ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਵਾਰੀ ਜੇ ਖਾਣਾ ਤਾਂ 3 ਵਾਰੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਖਾਈਏ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ 'ਚ ਕਿੱਦਾਂ ਖਾਈਏ ਇਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਲ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲਟਸ ਤਾਂ ਮੈਂ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਖਾ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੀ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਲਿਫਾਫਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਪੋਲੀਥੀਨ 'ਚ ਪੈਕਿੰਗ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਤੀਸਰੀ ਕੀਤੀ 11ਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ R&D ਹੋਈ ਹੈ ਕੈਂਸਰ ਦੀ ਉੱਪਰ ਹੋਏਗੀ ਆਂਤ ਦਾ ਕੈਂਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਲਨ ਕੈਂਸਰ ਵੀ ਬੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹਰੀ ਕੰਗਣੀ ਕੋਦਰਾ 2-2 ਦਿਨ ਸਮਾਕ ਵੀ 2 ਦਿਨ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਲੈਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿੰਨੀ ਮਾਤਰਾ ਇਹਦੀ ਲੈਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਪਲਾਓ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਉਹਦਾ ਜੂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸਿਹਤ ਮਾਮਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਹੋਣਾ ਕੋਲ ਮੋਗਾ ਅੱਜ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਰਹੇਗਾ ਮਿਲਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਕਿਹੜੇ ਮਿਲਟਸ ਕਦੋਂ ਖਾਈਏ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮਿਲਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਖਾਈਏ ਜਿਹੜੇ ਕਣਕ ਚੌਲ ਛੱਡੀਏ ਉਹਦੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਮਿਲਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਦੇ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਕਿਵੇਂ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਮਿਲਟਸ ਲਈਏ ਕਿ ਇੱਕ ਥੈਰੇਪੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ 2-2 ਦਿਨ ਇਹ ਖਾਈ ਚਲੋ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਖਾਈਏ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜਾ ਖਾਈਏ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਟਸ ਖਾਣ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਉਹ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਡਾਕਟਰ ਵਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਹੋਣਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹ ਖਾਣਾ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਰੱਖਾਂਗੇ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕਣਕ ਚੌਲ ਖਰਾਬ ਨੇ ਕਣਕ ਚੌਲ ਸਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਣਕ ਮੱਕੀ ਬਾਜਰਾ ਜਵਾਰ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਛੋਲਿਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਗ੍ਰੇਨ ਨੇ ਨਿਊਟਰਲ ਗ੍ਰੇਨ ਨੇ ਪਰ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋਦਰਾ ਕੰਗਣੀ ਹਰੀ ਕੰਗਣੀ ਸਵਾਂਕ ਅਤੇ ਕੁਟਕੀ ਇਹ 5 ਜਿਹੜੇ ਮਿਲਟਸ ਨੇ ਇਹ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਪਰ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਪੈਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮਿਲਟਸ ਨਾਲ ਕਰੀਏ ਕਿਵੇਂ ਕੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਖਾ ਲਈਏ ਕੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਟਸ ਆ ਉਸਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਖਾਈਏ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਦੇ ਦੂਜੇ ਨੂੰ 10 ਦਿਨ ਖਾਈਏ ਕਿ ਇੱਕ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਮਹੀਨਾ ਖਾਈਏ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਖਾਈਏ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਵਾਰੀ ਜੇ ਖਾਣਾ ਤਾਂ 3 ਵਾਰੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਖਾਈਏ ਕਿਹੜੀ ਬਿਮਾਰੀ 'ਚ ਕਿੱਦਾਂ ਖਾਈਏ ਇਹ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮਿਲਟਸ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਜੀ ਮਿਲਟਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਉਂਕਿ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੀਡੀਓ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਐਕਸਪਰਟ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਓਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਣਕ ਚਾਵਲ ਖਾਣ ਦੀ ਆਦਤ ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕਣਕ ਚਾਵਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਯੂਟਿਊਬ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਮਿਲਟਸ ਪਰਚੇਜ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂ ਔਨਲਾਈਨ ਮੰਗਵਾ ਲਏ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਲ ਵੀ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲਟਸ ਤਾਂ ਮੈਂ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਖਾ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੀ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਲਿਫਾਫਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਪੋਲੀਥੀਨ 'ਚ ਪੈਕਿੰਗ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਦੂਸਰੀ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਤੀਸਰੀ ਕੀਤੀ ਐਕਚੁਅਲ 'ਚ ਮੈਡੀਕੇਟਡ ਜਿਹੜੀ ਗ੍ਰੇਨ ਨੇ ਅਨਾਜ ਆ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਨਿਊਟਰਲ ਆ ਗਿਆ ਇੱਕ ਮੈਡੀਕੇਟਡ ਆ ਗਿਆ ਨੈਗੇਟਿਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਣਕ ਚਾਵਲ ਆ ਗਈ ਨਿਊਟਰਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਕੀ ਜਵਾਰ ਬਾਜਰਾ ਜੌਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਆ ਗਏ ਲੇਕਿਨ ਮੈਡੀਕੇਟਡ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਮੈਡੀਕੇਟਡ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਵੋਲਿਊਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਟੀਨ
विटामिन एंड मिनरल्स ने, ठीक है। और वड्डी चीज़ है जी रिच सोर्स ऑफ फाइबर है, ठीक है, जिहड़ा कि नैगेटिव होना कणक चावल च ना मात्र की तरह ही है, ज्वार बाजरे च भी 3% तो उपर है नहीं है, ठीक है, 8 to 12% है हाई डोज ऑफ फाइबर। और जिस फूड के अंदर फाइबर की मात्रा ज़्यादा होंगी उही मेडिकेटेड होंगे, तो यदि रेशो जी जो इन आप लेना है आप एक पेशेंट है जो इन अपनी बॉडी से इनटेक करना है यदि वरतों करनी है उदो आप किसी एक्सपर्ट की राय के नाल ही अगर लेंगे तो ही असं अच्छे रिजल्ट लै सकते, ठीक है। और यदि अलग अलग रोगों के उत्ते अलग अलग जेडे कि इसकी रेशो बनी हुई है, वो रेशो एक R&D तो निकली है, रिसर्च एंड डिवेलपमेंट, डॉक्टर खादरवाली जी ने अगर ये रेशो बना के दी हुई है तो वो पिछे एक लॉजिक है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई नॉर्मल बंदा कोदरा ही 7 दिन खा लवे तो वो मतलब चक्कर आ सकते हैं, ठीक है, वो कंध नूं हाथ, सानू बहुत सारे पेशेंट ने आके दस्सिया कहिंदे डॉक्टर साहब मैं 4 दिन कोदरे दी रोटियां खाधियां मैं तो कंध नूं हाथ लगा लगा के पकड़ पकड़ के चलिया बाद दे विच, ठीक है, तो घर देखते तैनू होया कि मैं क्या मैंने तो पता नहीं सिर भारी भारी हो गया चक्कर आई जाते हैं। तो रीज़न की सी कि इन्नी जिहड़ी एनर्जी दी आदत ही नहीं है बॉडी नूं ते असीं बिना नॉलेज लै उहदा इनटेक कर रहे, हुण किसी बंदे ने कभी बादाम खाधे ही नहीं तो वो बादाम नूं छोले दी तरह चब जे, वो कहे मैं पहले छोले खाता सी जी मुठ्ठी भर के तो अज मैं मुठ्ठी भर के बादाम खा रहा, तो डोज उन्हें सेम रखी लेकिन उन्होंने ताकत का नहीं पता सी कि दोनों की ताकत वैरी कर रही है अलग अलग वे दे, तो वह नैचुरली गल उन्होंने गर्मी कर जाएंगे समस्या आएगी। सेम बदामा की तरह ही एक मेडिकेटेड ग्रेन ने अनाज है तो इन एक एक्सपर्ट की राय के नाल ही हमेशा लेना चाहिए, वो अलग अलग रेशो ने बीमारी के जिड़े कि अब आप दर्शकों शेयर करा जिदा पूरा लिटरेचर है ये जे पंजों के पंजों मिलट्स ने यदा सब तो पहले मैं स्पेसीफिकेशन दसूँगा मिलट्स की कि बॉडी के किड़े हिस्से उपर कि मिलट्स काम कर रहा है वह मैं नाल प्रॉपर नोट्स अज तैयार करके आप बैठे है। ये सब तो पहले जी कंगनी आ जाती है, कंगनी जिन्ने भी मानसिक बीमारियां ने दिमागी बीमारियां ने फिटस की समस्या दौरे पैंदे ने मिर्गी के रोग की समस्या हैगी डिप्रैशन है एंजाइटी है जा इंसोमीनिया नींद नहीं आती गी इन सारे रोगों के कंगनी के अंदर जो गुण ने कंगनी के अंदर जोड़े तत् ने वो बहुत बेनीफिशियल रहिंदे ने। दूसरा आ गया कोडो कोदरा जिन्हां दे शरीर दे विच खून गंधला है बैड कोलेस्ट्रॉल वध रहे ने यूरिक एसिड आ रहा हैगा जां यूरिया वध के आ रहा हैगा वा तो उत्थे कोडो का बहुत अच्छा रोल है। दूसरा खून की सफाई करते ने अनीमिक जेडे जिन्हां दी बॉडी अनीमिक है ब्लड बहुत घट है बहुत घट बॉडी बना ही नहीं रही उत्थे कोडो का बहुत अच्छा रोल है। तीसरी वड्डा गुण कोडो दे विच हैगा कोदरा दे विच हैगा कि रोगां नाल लड़न की ताकत वधाउंदे ने, ठीक है। और आयरन बहुत है, हाँ जी आयरन की मात्रा बहुत अच्छी है वो तो जे उस साइड आप जावे तो काफ़ी कुछ इन्होंने है तो मैं सिर्फ डिजीज़ वाइज क्योंकि टैक्निकली कई बार नहीं समझ लगता मोटा मोटा बहुत जल्दी याद आ रहा है तो जिन्हें शुगर है कब्ज है नींद ना आना उत्थे भी कुदरा बहुत अच्छा काम करता है। कमी है, हाँ जी खून की कमी खून की जे जो गंधला पाना साफ करना इन्हें। सुवाख जिसे लोग चावल भी बनाते हैं जिन्हें अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल वध रहे हैं खून दे विच गाढ़ापन है लीवर फैटी है जां लीवर दे अंदर गर्मी आ रही हैगी OTPT वध के आ रहे ने किडनी दे विच इनफेक्शन आ रही है बाथरूम लग के आ रहा है इन सारे रोगों के सुवाक का बहुत अच्छा एक रोल है शरीर को नॉर्मल करन दे विच। अगे आ गया कुटकी बहुत मेजर रोल है कुटकी का क्योंकि फीमेल दे लई ये बहुत एक शानदार ग्रेन है। कुटकी जिन्हां नूं बच्चेदानी दे रोग ने PCOD दी प्रॉब्लम है जिन्हां नूं यूरिन नाल रिलेटेड प्रॉब्लम है जिन्हों मूत्र रोग कह दिंदे ने आपां मर्दां दे विच जिन्हें शुक्राणुआं की कमी है औरतां जिहड़ियां इनफर्टिलिटी दे शिकार ने अंडा नहीं बन रहा जां संतान पैदा नहीं हो रही उहदे विच कुटकी का बहुत अच्छा रोल है उहदी बहुत अच्छी भूमिका हैगी है अगर तुसीं इहनूं अपनी डाइट का हिस्सा बनाते हो। नैक्सट अगे आ गया जी ब्राउन टॉप जिन्हों हरी कंगनी कहिंदे जोड़ां दी जिन्नियां भी समस्यावां ने गठिया मोटापा ब्लड प्रैशर पाचन प्रणाली डाइजेस्टिव सिस्टम थायरॉयड ते अखां दे रोगां दे विच हरी कंगनी का बहुत अच्छा रोल है। ये 5 तरह के मिलट्स दे तुहानूं दी स्पेसीफिकेशनस तुहानूं दस्सियां गईयां ने कि इह किहड़े किहड़े रोग दे विच किहड़े किहड़े मिलट्स की तुसीं मात्रा वधा देनी हैगी है।
हूँ मैं मोटा मोटा एक फार्मूला दस दिना है। अगर जिमें कि कंगनी है, कंगनी च दिमागी जिहड़े रोग ने, मानसिक जिहड़ी डिस्टर्बेंस है वो अगर ज़्यादा ने, उहदी कोई समस्या हैगी है तां उहदे विच असी कंगनी की मात्रा वधा देनी है, बाकियां नूं एक एक दिन कर देना। फॉर एग्जाम्पल कंगनी 3 दिन कर दी, बाकी एक एक दिन कर देना। हुण दूसरे लैवल ते अगर कोई अन्यूमिक भी है प्लस उन दिमागी प्रॉब्लम भी है, तो अन्यूमिक का मतलब जो खून की कमी है, तो खून की कमी से किहड़ा मिलेट्स काम कर रहा है, कोदरा, और दिमागी ते कौन, कंगनी। हुण उहदे च की करांगे, कंगनी 3 करांगे, कोदरा 3 करांगे, बाकी एक दिन कर देंगे। तो यह एक मोटा मोटा एक तरीका है, जे तुसी नहीं भी किसी एक्सपर्ट के कोल जा रहे हो तो इस तरीके दे नाल इहदी मात्रा, जे तुहानू पता है कि ये किहड़े किहड़े मिलट्स दे विच किहड़े गुण ज़्यादा ने, उहदे मुताबक तुसी उहनू वधा और घटा के इहदी रेशो बना सकते हो। तो नैक्सट अगे इहदे विच डॉक्टर खादरवाली जी की जिहड़ी कीती गई R&D रिसर्च एंड डिवेलपमेंट है, उहदे मुताबक 14 तरह के कैंसर दे उत्ते उन्होंने R&D की है, जिहदे विच सब तो पहला है फेफड़े ते साह प्रणाली का कैंसर, जिहनू लंग्स कैंसर कह दिंदे आपां, जिहदे विच रेशो है जिहड़ी मिलट सी कुटकी दी ते कंगणी दी, ये दो दो दिन है, बाकी एक एक दिन है। अगे आ गया हड्डियां का कैंसर, उहदे विच वी जिहड़ी रेशो है कोदरा कुटकी ते कंगणी, ये तीनों दो दो दिन और बाकी एक एक दिन। नैक्सट है जी दिमाग का कैंसर, ये कुटकी कोदरा ते कंगनी, ये दो दो दिन है, बाकी एक एक दिन चलते हैं। चौथे नंबर पर आ गया खून का कैंसर, ब्लड कैंसर जिन्हों कह दें, ब्लड कैंसर का अगर कोई पेशेंट है तो उन्हें कुटकी कोदरा हरी कंगनी दो दो दिन, बाकी एक एक दिन इनू लेना है। गुरद्या का कैंसर, वो भी कुटकी दो दिन, हरी कंगनी भी दो दिन, बाकी एक एक दिन। ब्रेस्ट कैंसर, फीमेल च बहुत ज़्यादा ये समस्या वध रही है ब्रेस्ट कैंसर की, तो इस केस दे विच हरी कंगनी ते कोदरा दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। मूँह का कैंसर, उहदे विच भी कुटकी ते कंगनी दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। थायरॉयड ते पैनक्रियाज का कैंसर, उहदे विच कुटकी ते कोदरा दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। पेट का कैंसर, इहदे विच भी कंगनी ते हरी कंगनी दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। चमड़ी का कैंसर, हरी कंगनी कोदरा दो दो दिन है, बाकी एक दिन। 11वें नंबर पर जी R&D हुई है कैंसर के उपर होगी आंत का कैंसर, ठीक है, जिन्होंने कॉलन कैंसर भी बोल देते हैं। हरी कंगनी कोदरा दो दो दिन, समाक भी दो दिन और बाकी एक एक दिन। 12वें नंबर पर आ गया जी भोजन नाली का कैंसर, हरी कंगनी कोदरा कुटकी दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। लीवर के कैंसर के जिन्होंने लीवर सोराइसिस भी बोल देते हैं, हरी कंगनी कोदरा सुवाक दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। और बच्चेदानी का कैंसर, जिन्हों यूटरस जिहदी वजह से यूटरस में रिमूव करना पैंदा है बच्चेदानी, जिहड़ा कि बहुत घातक हुंदा है, ये परमेश्वर कृपा करे कि असी इस चीज़ चो बाहर आईए, क्योंकि बहुत जिनी रेशो दे विच यूटरस रिमूव हो रही ने, एक बहुत कोई बहुत अच्छा मैसेज नहीं है साढ़े वास्ते। ये कोदरा सुवाक ते कुटकी दो दो दिन, बाकी एक एक दिन। ये 14 तरह के कैंसर दे उपर जिहड़ी कि खादरवाली जी ने अपनी R&D की है, रिसर्च एंड डिवेलपमेंट की है, जिहड़ी कि तुहाडे नाल शेयर की गई। इंपोर्टेंट चीज़ ये हैगी है, बहुत सारे पेशेंट कुलवंत जी सानू आंदे ने, कहिंदे जी 2 महीने खा लिया, 3 महीने खा लिया, फर्क नहीं आया। वड्डी चीज़ की है कि जिहड़ा कैंसर पेशेंट है, कैंसर का मतलब की है कि तुहाडे शरीर का हिस्सा मर चुका है, ठीक है, उस हिस्से नूं असीं दुबारा जिंदा करना है। जिंदा करन दा प्रोसैस की फॉलो कर रहे हैं, नैचुरल क्योंकि वाया, अगर तुम मिलट्स लै रहे हो तो एक नैचुरल वे के ही बॉडी में दोबारा जिंदा करने की कोशिश की जा रही है, डेड सैल की जगह पर एक नवा सैल तैयार होना। तो ये एक टाइम टेकिंग प्रोसैस है, कुदरत का नियम है, एक बच्चे ने कंप्लीट जो बॉडी बच्चे की तैयार होनी है माँ के गर्भ 9 महीने का प्रोसैस है। तो इस तरह चल रही बॉडी जी कि जिंदा बॉडी के अंदर कोई इस तरह का जो हिस्सा मर जाता डेड हो जाता है, वह भी कुदरत ने एक टाइम टेकिंग प्रोसैस डिजाइन किया हो। ये 6 महीने तो लैके 2 साल का टाइम पीरियड है, 6 महीने तो लैके 2 साल तक का टाइम पीरियड है। जे तुसी इन्ना समा इनू फॉलो करते हो तो तुसी हर ये जिहड़े 14 कैंसर तुहाडे नाल मैं शेयर किए ने, इहदे उपर डेफिनेटली तुसी अपने बॉडी ते अच्छा रिजल्ट लै सकते हो। लेकिन वड्डी चीज़ कि सानू साइंस समझनी पैनी है, कई बार असीं मिलट खा तो मिलट्स लै रहे हैं लेकिन एक्सपैक्ट कर रहे हैं कि सानू कोई एलोपैथी तरह रिजल्ट आ जाए,
ठीक है, इस तरह का कुछ नहीं है। बॉडी नैचुरली बनी है, ट्रीटमेंट तुसी नैचुरली लै रहे हो तो उसे नेचर के हिसाब के जो सिद्धांत ने नियम ने वो लागू हो जाते हैं। सो ये 14 तरह का कैंसर है। इस तो अगे कुलवंत जी तकरीबन 40 तो 50 होर बीमारियां ने जिदे उपर खादर वाली जी ने R&D की है, जे तुसी चाहते हो तो मैं वो भी दर्शकों नाल साझा कर जिहड़े इंपोर्टेंट बीमारियां जिहड़ियां अजकल ज़्यादा हो रही जी जी, जिवें अजकल गुरदे की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है, गुरदे किडनी फेलियर हो रहा है। नाले किडनी का तो अजकल डॉक्टर साहब महामारी के दौरान किडनी का बड़ा वड्डा रोल जिहड़ा आ रहा है कि गुरदियां दे विच जिहड़ा प्रॉब्लम आ रही है। जी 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 जी, फेफड़ियां दे विच भी आ रही है, फेफड़ियां दे विच भी आ रही है। और किडनी डिसऑर्डर किडनी फेलियर के पेशेंट बहुत ज़्यादा वध रहे हैं। रीज़न बहुत ने, फिलहाल आप पॉइंट टू पॉइंट गल करांगे, टाइम की शॉर्टेज है। ये किडनी फेलियर जोड़े पेशेंट आ उन्होंने वास्ते जी मिलट्स की रेशो है, फार्मूला उन्हों का वो नोट कर लेन, कुटकी कोदरा दो दो दिन, बाकी एक एक दिन ये डायबिटिक जोड़े पेशेंट ने शुगर पेशेंट, चाहे वह टाइप 1 है तो चाहे वह टाइप 2 है, उन्होंने लिए सारे मिलट्स की रेशो दो दो दिन है। थायरॉयड PCOD फाइब्रॉयड हार्मोनल इंबैलेंसिंग जिनी भी है, चाहे मैनसिस का ना आना या मैनसिस का वध के आना घट के आना, सारे चीज़ें ने ये कुटकी की रेशो वधेगी, कुटकी 3 दिन है बाकी एक एक दिन है। ब्लड प्रैशर के सारे के सारे की रेशो दो दो दिन की ही है। भार घटाना है जाए चाहे तुसी भार वधाना है, दोनों के फार्मूला एक है, सेम है। रीज़न की है कि इन्हें ना तो यह फैट कटर है, ना ही इन्हें एक्सट्रा साड़ी बॉडी तो कोई कैमिकली रिएक्शन करके बॉडी वेट नू गेन करवाना है, ये बॉडी नू बैलेंस करते हैं। तो सैल के DNA के हिसाब नाल, तो जीन्स के हिसाब नाल, तो हाइट के हिसाब नाल, जो थोड़ी दी एक बॉडी की एक बैलेंस शेप बननी चाहिए है, इन्हें तुहाड़ी बॉडी नू उस बैलेंस शेप च ले आउणा। इस करके चाहे वजन तुसी वधाना चाहे घटाउणा, जे किसी का ओवर वजन एक्सैस है ज़्यादा वध्या होया तो उत्थे इन्हें इनू घटा देना, जे रिड्यूस होया होया तो उत्थे इन्हें उन्हूं वधा देना, मीनस इन्हें बैलेंस करना है। उहदे च फार्मूला जो है कुटकी कोदरा 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन दोनों दे विच ही। अगे आ गया अस्थमैटिक दमे के पेशेंट और TB के जिहड़े पेशेंट ने, उन्होंने इन्हें 5 मिलट की रेशो दो दो दिन की हैगी है। पार्किंसन रोग है जिद हाथ पैर कंबने शुरू हो जाते हैं, ये कंगनी तो हरी कंगनी 3-3 दिन, बाकी दे 1-1 दिन चलते हैं। अल्जाइमर यादा शक्ति जिन्हें घट जाती है, मतलब यादा शक्ति ने अगर जोड़े लोग वधा चाहते हैं उन्होंने कंगनी तो हरी कंगनी 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन। 10वें नंबर पर आ गया जी ज़्यादा शक्ति जिन्हें घट है उन्होंने कुटकी 3 दिन, बाकी 1-1 दिन। और किडनी दे विच अगर पत्थरी है स्टोन बन रहा है गुर्दे दे विच तां उत्थे दो दो दिन सारे मिनट्स नूं असीं फॉलो करांगे। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, गैस की समस्या हैगी है, कंगनी हरी कंगनी 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन। गठिया ते गोडिया दे दर्दां दे विच कंगनी हरी कंगनी 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन। अखां दीआं समस्यावां ते नज़र अगर कमज़ोर है तो उत्थे विच भी कंगनी ते हरी कंगनी 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन। नाड़ियाँ की समस्या जिन्हों नर्वस सिस्टम कह दें आप, कुटकी ते कोदरा 3-3 दिन, बाकी 1-1 दिन हैगा। ये 14 आपां इहदे विच रोग है वो कवर कर चुके हैं। हाँ, एक कंपलसरी जिहड़ी चीज़ मैं दसना चाहूँगा, जदों भी मिलट्स लैने ने मिलट्स खाण तो बाद पहला सैलड लेना बहुत जरूरी है, और मिलट्स खाण तो बाद 2-2 चम्मच नारियल तेल पीना, वर्जन कोकोनट ऑयल, जिहड़ा नारियल एक मार्केट च भी आंदा है तुसीं हेयर ऑयल की तरह, वो नहीं, वर्जन कोकोनट ऑयल 2-2 चम्मच कच्चा जिहनूं तेल कहते हैं वो लेना बहुत जरूरी है। उहदे उहनूं तुसीं चेंज भी कर सकते हो, जिवें तेलां दा तेल भी कुछ दिन लै सकते हो, उहदे च मूंगफली दा तेल भी लै सकते हो, लेकिन इहदा तुसीं शेड्यूल बना सकते हो, 3 दिन वो ले लिया, 3 दिन वो ले, 3 दिन वो ले लिया, उहदे विच भी पा के खा सकते हो। हाँ, विच तो जो आप रोटी बनाने तो ऐड होनी, हाँ विच लै सकते, लै सकते, लै। नैक्सट आ गया जिन्होंने लीवर के रोग ने, लीवर वध रहा है, लीवर फैटी है, उहदे विच स्वांग 3 दिन है, बाकी 1-1 दिन हैगा। दिल के रोगों के नाल संबंधित जिहड़े ने जिन्हों का बैड कोलेस्ट्रोल वध रहा, हार्टबीट अबनॉर्मल है, चाहे ब्लॉकिंग आ रही हैगी, उहदे विच कुटकी कोदरा
दो दिन स्वांक तीन दिन बाकी एक दिन फिटस की प्रॉब्लम जिन्हों दौरे पैंदे ने कंगनी हरी कंगनी तीन तीन दिन बाकी एक एक दिन रीढ़ की हड्डी जिवें डिस्क खराब हो जाती है सर्वाइकल सी फोर फाइव एल फोर एल फाइव हाँ लंबर जिन्होंने आप बोल दें सी सर्वाइकल के जो मणके ने अगर इन्हें कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो कंगनी स्वांक तीन तीन दिन और बाकी एक एक दिन लवेंगे वैरीकोज नाड़ियाँ जिहड़ियां अपने पैर लत तो पट तो नीचे नाड़ियाँ जांदियां इत्थे जिहड़ा अपना गोडे वाला जिहड़ा जॉइंट है इहदे उपर एक ब्लू कलर दियां लाइना तुहानू नज़र आ जाणगियां अगर ये समस्या है तो उन्हें वैरीकोज कहिंदे ब्लड की उत्थे ब्लॉकेज बन रही हुंदी है तो उहदे वास्ते तुसीं सारे मिनट्स दो दो दिन जिहड़े कि फॉलो करने ने। नैक्सट आ गया जी जिन्हां नू बांझपन फर्टिल इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है संतान अंडा नहीं बन रहा या संतान की प्राप्ति नहीं हो रही उहदे विच सारे मिलट की रेशो दो दो दिन है बाथरूम दे विच इनफेक्शन आ रही है बाथरूम लग के आ रहा है तो उहदे विच भी कोदरा दो कंगनी दो बाकी एक एक दिन ई एस आर वध के आ रहा है इनफेक्शन वध के आ रही है तो कोदरा कंगनी दो दो दिन बाकी एक एक दिन चमड़ी रोग जिहड़े ने उस कुटकी अते कोदरा दो दो दिन बाकी एक दिन प्लेटलेट्स घट रहे ने डेंगू मलेरिया की प्रॉब्लम है तो ये कुटकी कोदरा दो दो दिन बाकी एक एक दिन अधरंग पैरालाइज जिन्हों हो जाता है एक साइड तो एक पासा डैमेज हो जाता हाथ पैर काम नहीं करते हरी कंगनी दो दिन बाकी एक एक दिन बवासीर पाइल्स की जी प्रॉब्लम जी हरी कंगनी है तीन दिन बाकी एक एक दिन एड्स एच आई वी एड्स के उपर भी आर एन डी की हुई खादर वाली जी ने तो वो कोदरा तीन दिन और बाकी एक एक दिन नैक्सट अपने रह गए ने चिकनगुनिया हरी कंगनी तीन दिन कंगनी तीन दिन बाकी एक दिन दंदा के रोग जड़े ने जिन्हों मसूड़िया की प्रॉब्लम है दाड़ा की प्रॉब्लम है दंद हिलते हैं दर्द करते हैं गर्म ठंडा लग रहा है वो हरी कंगनी दो कंगनी भी दो बाकी एक एक दिन नहीं सॉरी कोदरा तीन कुटकी तीन बाकी एक एक दिन गर्भ अवस्था के जो प्रैगनेंसी के टाइम के सारे मिनट्स दो दो दिन आप लै सकते हैं। नमूनिया जिमें कि करोना काल के भी नमूनिया ही बढ़ जाता है ठीक है जिंद वजह न सह लैन दिक्कत आती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनू नोट कर लिया जाए। कंगनी दलिया तीन दिन बाकी एक एक दिन लीवर का वधना उस कुटकी कोदरा स्वांक तीन तीन दिन बाकी एक एक दिन डिलीवरी तो बाद जिहड़ा हैगा वो अपनी कुटकी तीन दिन बाकी एक एक दिन सो ये कंप्लीट एक आर एन डी है लिस्ट तो इदों भी होर लंबी है लेकिन मेन मेन जो जिहड़े रोगों के ज़्यादा वाधा आ रहा है लोगों की बॉडीज के रोगों को लैके उन्हें इंट्रोड्यूस करवाया गया है। दूसरी वड्डी चीज़ की हैगी है कि जो तुसीं इहदा सेवन शुरू करना है कणक चावल ते दुध अवॉइड करना है ये दुध बिल्कुल भी इनटेक नहीं करना दुध ते दुध दीआं बणीआं बिल्कुल नहीं चीज़ा बिल्कुल नहीं लैणीआं हैगीआं खंड की वरतों नहीं करनी गुड़ शक्कर तुसीं ऐड कर सकते हो जे खंड का फ्लेवर तुहानूं फिर भी ज़्यादा पसंद है तो धागे वाली मिश्री यूज़ कर सकते हो आर ओ वाटर यूज़ नहीं करना घड़े का पानी यूज़ करना हैगा कणक और चावल वो भी तुसीं बिल्कुल बंद रखने ने नमक तुसीं पिंक रॉक साल्ट सेंधा नमक जिन्हों कहते हैं उन्होंने यूज़ करना है और नैक्सट जो रिफाइंड है वह भी बिल्कुल भी घर के यूज़ नहीं करना है जी। डॉक्टर साहब तुसीं बड़े विस्थार दे नाल जिहड़ी जानकारी दित्ती हैगी है पर इत्थे सवाल मैं लगता दर्शकों के मन यह भी आ रहा होना कि एक दिन दे विच किन्नी वार लैना है किन्नी मात्रा इहदी लैनी हैगी है तो ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਪਲਾਓ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਉਹਦਾ ਜੂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਕੀ ਕਰ ਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੀ ਵੈਸੇ 50 ਗ੍ਰਾਮ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਛਾ ਇਹਨੂੰ ਲੈਣ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਿਧੀ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਿਗਾਉਣਾ ਵਾ ਤੁਸੀਂ 8 ਘੰਟੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹਨੂੰ ਭਿਓ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਦੈਨ ਸਰਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ 'ਚ ਹਾਂਜੀ ਦੋਨੋਂ ਜਦੋਂ ਇਹਨੂੰ ਭਿਓਨੇ ਐਕਚੁਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਭਿਓਨੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਫਾਈਬਰ ਦੀਆਂ ਲੇਅਰ ਬਹੁਤ ਨੇ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਥੱਲੇ ਤੱਕ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਹਰ ਲੇਅਰ ਤੱਕ ਪਾਣੀ ਪਹੁੰਚਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਅੱਛਾ ਇਹਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਭਿਓਏ ਖਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਬੋਡੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗੇਗੀ ਜੇ ਰੈਗੂਲਰ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ ਬਿਨਾਂ ਭਿਓਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੱਕਰ ਵੀ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਭਿਗੋ ਲੈਂਦੇ ਆ 8 ਘੰਟੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਸੁਬਹ ਨੂੰ ਚਾਵਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ
तकरीबन 5 गुणा 6 गुणा पानी के बॉयल कर सकते हो, जो भी घर बनया उस मिक्स करके। एक तो यह विधि है, पुलाव बना सकते हो, ये तुम मिठे चावल की तरह बना सकते हो, दलिया बना सकते हो, दैन रोटी भी बना सकते हो। सारे की सारी रोटी बनाने की विधि के है कि उही 8 घंटे भिगोना वा, उस तो बाद मिक्सी के ग्राइंड कर लेना। ग्राइंड करन तो बाद हल्का जहा पिंक सॉल्ट इस ऐड करना, अद्धा चम्मच स्वाद अनुसार जिन्ना तुहाडी क्वांटिटी है उहदी। और दूसरा वर्जन कोकोनट ऑयल और देसी गां दा, अगर देसी घ्यो तुहाडे कोल अवेलेबल हैगा तां तुसीं उह वी एक चम्मच इहदे विच ऐड कर सकदे हो। उहनूं ऐड करन तो बाद कढ़ाई दे विच लो फ्लेम दे उपर इहनूं हल्का हल्का सिर्फ 5 मिनट हिलाना, उहदा थोड़ा जिहा लेसलापन हो जाएगा, जिहदे नाल तुहानूं इहदा पेड़ा बनाउणा, रोटी बनाउणी काफ़ी आसान हो जाती है। दैन तुसीं इहनूं रोटी की तरह खा सकते हो। ये डॉक्टर साहब की तजर्बा की कहता हुण तक दा तुहाडे कोल जिस तरह के मरीज आ रहे हैं, जिस तरह तुहाडा तजर्बा की कहता कि वाकई ही इस दे नाल जिहड़ा मरीज ठीक होए ने उन्हां दे शरीर दे विच जे जिद्दां दीआं तुसीं बीमारियां दस्सियां ने कि उह ठीक होए ने, ते जे ठीक होए ने तो किन्ने दिनां च हो गए ने? देखो इहदे विच बहुत अच्छे रिजल्ट, डायबिटिक पेशेंट नूं बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। डायबिटिक पेशेंट नूं असीं दुध और दुध दीआं चीज़ां बंद करवाईआं ने और उहनूं नाल मिलट्स थैरेपी असीं ऐड कीती है। तो जिहदी शुगर लैवल 350-350 जा रहा है, वो शुगर लैवल हुण 200 दे नीयर अबाउट आने लग पिया। हालांकि उहदे विच असीं अपनी कोई इलैक्ट्रो रेमेडीज़ ऐड नहीं कीतियां, ठीक है। हाँ, क्रॉनिकल होवे जो मान लो किसी का 300-400 लैवल जा रहा है, इंसुलिन भी लगा रहा है, दैन उत्थे असीं मिलट्स के नाल इलैक्ट्रो रेमेडीज़ भी ऐड करते हैं, तो जो बॉडी की जी हाइपर एक्टिविटी फ्लक्चुएशन है जी हो रही है वो बॉडी के उत्ते कोई साइड इफेक्ट ना कर सके। तो डायबिटिक पेशेंट से बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। दैन जिन्हों का वेट रिड्यूस करना है, ठीक है, नॉर्मल तुसी इनू फूड की तरह लवो, और नॉर्मल जनरली आप सारे दी एक मैंटली एक परसैप्शन बनी हुई कि जे वजन घटाना ना तो सानू भुखे रहना पएगा, बहुत कुछ छड्डना पएगा। लेकिन ये इन्नी जबरदस्त थैरेपी, मिनट थैरेपी, इनू ओवर तुसी एक्सेस मात्रा खाओ, रज के खाओ, ठीक है, और जो फॉर्मुलेशन दसी गई है वेट नू रिड्यूस करने वास्ते उस तरीके दे नाल खाओ, तुहाडा वेट महीने दे विच 2 किलो तो लैके 4 किलो तक फ्लक्चुएट कर जाता है। अच्छा, तो ये नाल हम सवाल इतने ये भी है कि इनू कि उम्र का जरा खा सकते हैं लोग जी? बच्चे खा सकते हैं, बुजुर्ग खा सकते हैं, जवान खा सकते हैं, बीमार खा सकते हैं कि तंदुरुस्त भी खा सकते हैं? एक्चुअल जी क्योंकि है ही मेडिकेटेड ग्रेन, तो बीमारा वास्ते तो है ही है, तंदुरुस्त भी इनू रेगुलर अपनी डाइट का हिस्सा बना, उन्होंने इम्यूनिटी अच्छी रहे और इन फ्यूचर उन्होंने बॉडी कोई रोग ना आए। और रही गल उम्र की, 2 साल तो उपर आप सबनों ही खिला सकते हैं, ईवन वैसे तो 9 महीने तो भी खिला उपर खिला सकते, लेकिन वो थोड़े जे इनू देन का तरीका जी विधि चेंज हो जाती, जिमें चूरी बना के दें आप बच्चे, क्योंकि जो बच्चा माड़ा दुध लै रहा पहले 9 महीने, वह जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उस लैवल से अजे तैयार नहीं होया हों, काम करने तैयार नहीं होया हों, बेस्ट वे तो यही होंगे कि उस तो बाद यदी दलिया बना के शुरू किया जा सकता है। बट जिहड़ा असी वैसे 2 साल तो रिकमेंड करते हैं कि जे बच्चा 2 साल का हैगा तो उन्हें तुसी नॉर्मल दलिया बना के जां रोटी बना के, जो जी 2 विधियां ने चावल बना के शुरू कर सकते हैं। अच्छा, तुसी डॉक्टर साहब ये तो दसता कि यह बीमारी फलानी बीमारी दे विच बंदे नूं फलाने फलाने तरीके नाल उहनूं लैणा चाहीदा, आह बीमारी दे विच इहनूं इन्ने जिहड़े दिन कुटकी, इन्ने दिन सौंक, इन्ने दिन आह, इन्ने दिन उह करना चाहीदा, लेकिन जिहड़ा तंदुरुस्त बंदा खा रहा वो किवें खावे, इहनूं वो किन्ने दिन कि चीज़ खावे? तंदुरुस्त बंदा इन रेगुलर 2-2 दिन के फासले में लवे, ठीक है, अगर उसकी बॉडी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो 1 मिनट्स में मैक्सीम 2 दिन तक आप कैरी करना, 3रे दिन फिर मिनट्स चेंज कर लेना। जो मान लो तुम कोदरा लिया फिर कंगनी कर लो, फिर सवान कर लो, हरी कंगनी कर लो, दैन उन्होंने तुम इस तरह 2-2 दिन के फासले में कंटिन्यू करो। हाँ, 2 चीज़ें याद रखो, खाने तो पहला सैलड और खाने तो बाद वर्जन कोकोनट ऑयल, तेल का तेल या मूंगफली का तेल 2-2 चम्मच नाल जरूर रहना है, तो कंप्लीट थोड़ी एक हैल्दी डाइट डोज बन जाती है। और आई थिंक इन्ना अफोर्डेबल न्यूट्रिशन डाइट तू आप कितने भी नहीं मिलेगी। सर डॉक्टर साहब, न्यूज़ एशिया पंजाबी ने तुम दर्शकों इन्नी वडमुली जानकारी दी है, तो मैं लगता है कि ये वीडियो सारे जिहड़े बंदे ने वो संभाल के रखने वाले ने, अगों अगों जिहड़े वह इस शेयर भी करने वाले ने, क्योंकि यह जानकारी हले तक नहीं मिली होनी कितने भी, तो जदों भी कदे किसी को प्रॉब्लम आनी है तो वो ये वीडियो खोल के देखेंगे भी किहड़ी चीज़ दे विच सानूं किहड़ी चीज़ मिलट्स जिहड़े असीं यूज़ करने। तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। थैंक्स सर, न्यूज़ एशिया पंजाबी का बहुत बहुत धन्यवाद कि तुसीं इन्नी
अच्छी अच्छी जानकारी दर्शकों तक प्रोवाइड करवा रहे हो। अज के इस डरते माहौल अज इस कोरोना काल के बहुत जरूरी है कि असी हर घर तक इस सेहत के ज्ञान प्रोवाइड करवाइए ता जो जिहड़ा साडा डर है वह एक ज्ञान च तब्दील होवे और असी इस भयानक समय का बड़ी निडरता दे नाल सामना करिए। और बहुत बहुत धन्यवाद न्यूज़ एशिया पंजाबी सारी टीम का। जी शुक्रिया डॉक्टर साहब। सो ये सन डॉक्टर वरिंदर सिंह भुल्लर जिन्हां ने सानू मिलट्स यानी मूल अनाज उन्होंने बारे जानकारी दी है किहड़े अनाज असी किस तरीके नाल खाने ने किन्नी वार असी दिन दे विच यूज़ करना तंदुरुस्त खा सकता है बच्चा खा सकता है बजुर्ग खा सकता जे खाना है तो किस तरीके नाल खाना है इसनों खाण तो पहला कि चीज़ों का ध्यान रखना खाण तो बाद की चीज़ लैनी हैगी है तो इस जदों असी ये डाइट अपना रहे हैं तो उस दौरान असी कि चीज़ों को बंद कर देना शरीर वास्ते कि चीज़ा जो नुकसानदायक ने साडे वो चीज़ों को असी बंद करना कि नवी चीज़ों असी अपना है तो किस तरीके असी अपना इस डाइट के नाल अपने शरीर के अंदरों जड़िया वो सैकड़े तरह बीमारियां जड़िया सिर्फ इस इन अनाजा नाल ही ठीक कर सकते हैं बिना दवाई लेते। सो तुहानूं ये गलबात किवें लगी अपनी राय सानू साडे कमेंट बॉक्स जरूर देना जे वीडियो चंगी लगी है तो इस नू शेयर जरूर कर दिओ। अगली बार फिर हाजिर होवांगे एक नवे मुद्दे एक नवे मेहमान दे नाल उदों तक मैनू दिओ इजाज़त धन्यवाद।